India the supreme are our citizens and our people. In our Constituent Assembly on this 26th day of November, we give ourselves, adopt and enact this constitution. Mane India mein supreme sirf aur sirf people hai, kaum hai, apni janata hai. Clear the point. So it's very heartening to see all the students here who have participated and all the teachers, all the parents who are attending this Constitution Day celebrations. It is our right, it is our duty to follow our Constitution. When we see our Constitution, we are the citizens. We are the citizens of our country. Citizens have rights and citizens have duties. Rights, we all remember our rights but tends to forget our duties. Now, a duty is the sabse zyada important, fundamental duty. We have to remember our national freedom struggle. National freedom struggle. When we learn our national freedom struggle, jo most important hai, it is the unity of the country. Which is the unity of the country? Unity in diversity. We have written a lot of essays. Unity in diversity. India is a miracle. India is a miracle. Where people outside the world, they are in mystery. How can India be united with such religions, with such diversity, with such lot of differences? But still we are united. We are a united country. This year we celebrated how many years of our independence? 75 years of independence. It is nothing but it is not less than a miracle. So our fundamental duty is to remember our national freedom. This book which we are going to read is not just a book. It is the result of 190 years of struggle. 190 years of struggle. And every adversity, every discrimination जो अंग्रेज अपने पे करे थे, we were under the British Empire. जो ब्रिटिश जो जुल्म करे थे वो जुल्म नहीं होना, बल्कि we have our constitution. अगर आप देखें इसमें 395 articles है, 395 आर्टिकल्स हमारे राइट्स है, 395 आर्टिकल्स हमारे राइट्स है. हर एक को, एवरीवन हैज टू हैव दिस वन कॉन्स्टिट्यूशन कॉपी इन योर होम, राइट? सो वन ऑफ द फंडामेंटल ड्यूटीज फॉर स्पेशली फॉर स्टूडेंट्स टू डेवलप साइंटिफिक टेम्पर. टू डेवलप साइंटिफिक टेम्पर. व्हाट इज द साइंटिफिक टेम्पर? अगर आपको कोई बोल दिए, कुछ बता दिए, क्या आप डू यू बिलीव देन एंड देन? क्या आप जब का जब भरोसा कर लेते हो उसको? नॉर्मली एक छोटा सा एग्जांपल देता हूँ, व्हाट्सएप, एवरीवन यूजेस व्हाट्सएप. या कोई एक मैसेज आ गया, हाउ मेनी ऑफ यू जस्ट फॉरवर्ड इट देन एंड देयर? जब का जब फॉरवर्ड कर देते? फंडामेंटल ड्यूटी समझ के. अपना फंडामेंटल ड्यूटी क्या है? अगर कोई आपके पास कोई इंफॉर्मेशन आई, आपको उसको जांचना है, परखना है, अगर आपको सही दिखा तो उसको फॉरवर्ड करना है. और समटाइम्स वी गेट इनटू सुपरस्टिशंस. सो आवर फंडामेंटल ड्यूटी इज टू डेवलप साइंटिफिक टेम्पर, साइंटिफिक नॉलेज विद रेस्पेक्ट टू साइंस एंड टेक्नोलॉजी. नाउ कमिंग टू आवर, दिस इज मोस्ट इंपॉर्टेंट पार्ट, आई एम गेटिंग एजुकेटेड. क्या आप लोग एजुकेशन, आर यू एजुकेटेड? आर यू गेटिंग द वैल्यूज ऑफ एजुकेशन?
right and what is wrong? Yes. Can you? क्या आपके अपने हक मालूम है आपको? Yes. Student के हक क्या? Right to information, right to education. ये क्या है आप लोगों के? ये आपके हुकूक है. It's your rights. You should be knowing it. एक पार्ट रहता हक को मालूम रहना. We know our fundamental rights. कितने जने, how many of you can enforce that fundamental rights? क्या पढ़ाई का हक है, ठीक है, लेकिन कितने जने उसको इंप्लीमेंट करते? कितने जने क्लास में, अपने दिल पे हाथ रख के बताइए, क्लास में डाउट्स पूछते या सिर्फ एक डाउट पूछा जाते, फिर से एक क्वेश्चन आता, फिर से एक टीचर से क्वेश्चन आता, फिर वापस डाउट नहीं पूछना मुझे आम ही बढ़िया था. डाउट पूछते हम ना सर टीचर्स यार, कोई टीचर्स है इधर? स्पेशली सोशल स्टडीज टीचर्स, मैथ साइंस. सो एज अ टीचर, हाउ मेनी ऑफ यू टीचर्स एनकरेज स्टूडेंट्स टू आस्क डाउट्स? ऑल द टीचर्स और सिंगल टीचर? एक स्टूडेंट से ये रिक्वेस्ट है कि आप लोग डाउट पूछिए, टीचर्स से ये रिक्वेस्ट है कि आप स्टूडेंट्स को डाउट पूछने के लिए एनकरेज करिए, एनकरेज करिए. तो इसी से क्या है, साइंटिफिक टेंपर बढ़ता. सो इट इज वेरी इंपॉर्टेंट टू नो द राइट्स एंड नो योर ड्यूटीज. नाउ कमिंग टू, आप लोग ये साल 10th क्लास में है, नेक्स्ट ईयर विल बी द इंटरमीडिएट. Now, how many of you want to become lawyers, advocate? How many of you want to become lawyers and advocates? देखिए एक और एक चीज ये है कि जैसा मैं लॉयर एडवोकेट बताते आप लोग हाईकोर्ट का एक आया पिक्चर. ये जरूरी नहीं है कि आप लॉ पढ़े तो आप हाईकोर्ट में जाके लड़ना है जैसा पिक्चरों में दिखा था, वैसा कुछ भी नहीं है. आप अपना फंडामेंटल राइट है इल्म हासिल करना. Our right is to gain नॉलेज. आप नॉलेज के लिए लॉ करें, नॉलेज के लिए लॉ कर सकते हैं आप. ये गलत में भी निकाल दीजिए कि आपको अगर आप LLB करें तो आपको जाके सिर्फ और सिर्फ कोर्ट में लड़ना है. एक एग्जांपल दे सकता हूँ भाई, आई हैव डन माई BTech एंड देन आई हैव कम बैक टू LLB एंड आई एम LLM नाउ, राइट. एक और एक एग्जाम्पल देता हूँ मैं तो बहुत. सो इट्स वेरी क्लियर कि आप लोग लॉ पढ़ेंगे नॉलेज के लिए, ठीक है. और एक चीज, एडवोकेट के बाद जजेस बनना है, एडवोकेट के बाद जजेस बनना है. सो हम लोग एक वी हैव स्टार्टेड एन इनिशिएटिव. तो एडवोकेट्स तो बहुत है लेकिन अपने को क्या जरूरी है, जजेस बनना जरूरी है. The requirement of today is to have good and good, more and more and wise judges. So, आप लोग 10th class में हैं, after that you will be doing your intermediate, then you will be having your LLB degree and then please think about becoming judges. So, almost we have our 106 participants, we are running a judgeship program. जुडिशियल सर्विसेज प्रोग्राम जहाँ हम LLB के बाद क्या, LLB के बाद क्या पूछते हैं? LLB के बाद जज, LLB के बाद मजिस्ट्रेट, ठीक है. LLB तक गाड़ी रुकती नहीं, फिर मजिस्ट्रेट, फिर हाई कोर्ट, फिर सुप्रीम कोर्ट, ठीक है. सो बाय दिस आई कंक्लूड माई टॉक टुडे एंड आई होप यू हैव गॉट अ इनसाइट अबाउट अवर फंडामेंटल राइट्स, फंडामेंटल ड्यूटीज एंड 10th के बाद क्या, इंटर, इंटर के बाद LLB, LLB के बाद जज, जज कौन सा जज, हाईकोर्ट, डिस्ट्रिक्ट जज, हाईकोर्ट, फिर सुप्रीम कोर्ट एंड इन सुप्रीम कोर्ट चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया, ठीक है. So thank you very much. Thank you. Thank
you very much, Mr. Mohit. Hope all of you got the knowledge regarding like what we can do after the LLB and all. So I would like to call Mr. Manzoor to introduce our next speaker. Yes, dear students, this is our second speaker, Syed Ghayasuddin. He is very intelligent personality. Now he has completed LLB and LLM from Osmania University. He is start the practice in civil court. Now he is doing the work as a researcher. Now he is practicing in high court. You know high court? Yes. Yeah, high court is a very higher court in the around 12-15 minutes, and my topic is importance of understanding Indian Constitution. Right now I am working as a judicial researcher in the High Court of Telangana. Moving on to the topic, before that just I want to make you an understand about the phase in which you people are. Jis umar ke jis daur mein aap hai, matlab adolescence bolenge isko ya early teenage bolenge aap isko, to uske andar ek term hai spotlight syndrome. स्पॉटलाइट सिंड्रोम के माने ये हैं कि आप ये समझते हैं कि दुनिया की तमाम निगाहें या स्पॉटलाइट समझते हैं आप लोग स्पॉटलाइट स्पॉट तो आप ये समझते हैं कि अगर कोई काम मैं कर रहा हूँ तो लोग देख रहे हैं मुझे, मैं अगर ऐसा करूँगा तो क्या होगा, मतलब व्हाट माय कलीग्स विल बी थिंकिंग ऑफ, व्हाट माय टीचर माइट थिंक ऑफ. तो ये आपके अंदर ये एक किस्म का एक सिंड्रोम होता है कि एवरीवन इज वॉचिंग मी, मतलब आई कैन नॉट, अगर मैं सवाल पूछ लूँगा या मैं कुछ अच्छे से मतलब किसी के सामने कुछ बोल दूंगा एक्स्ट्राऑर्डिनरी, माय क्लासमेट्स विल बुली मी. अब तुम आपको ही मालूम हो गया सब. तो ये जो है ये साइकोलॉजिकल चीज़ है, ये हर एक के मतलब हर लड़का या लड़की उसके फेज में ये चीज़ होती है, उसको कहते हैं स्पॉटलाइट सिंड्रोम. तो इस चीज़ को आगे बढ़ाते हुए आई विल कम टू द टॉपिक इन नेक्स्ट फ्यू सेकेंड्स. तो इसी चीज़ को आप अगर अल्लामा इकबाल के एक शेर में समझेंगे तो बचा बचा के नरक से आईना है वो तो आईना, शिकस्त हो तो अजीज तक आईना साज के निगाह. माने ये कि अगर बार बार तो अगर नाकाम भी होता है, तेरी नाकामी एक अफसोस करने की चीज़ नहीं है, तू और अजीजतर होगा, तू और अच्छा बनेगा. किसकी निगाह में? खुदा की निगाह में पहली चीज. उसके बाद ये कि जो है सुना तेरे अंदर वो सारे क्वालिटीज आएंगे जिसके ना तू कामयाब हो सके. तो जितना अपने आप को बचाना ये जो फेज में होता है एज ग्रुप में कि अपने आप को नेवर लेटिंग अदर्स टू नो अबाउट यू, या उसके अपने जो है सुना जो भी आपके क्वालिटीज है, बस होते हैं ऐसे लोग, बस होते हैं एक्स्ट्रावर्ट जो आगे आगे रहते हैं क्लास में, उनके बारे में नहीं बोल रहा मैं. दोज हु आर द बैक बेंचर्स या दोज हु आर द लेफ्ट ओवर्स, जो लोग मतलब लेफ्ट ओवर है, जो लोग ना क्लास में भी शामिल नहीं है, दे आर इन टू देयर ओन वर्ल्ड, मतलब तो मैं उनके बारे में ये बात कह रहा हूँ. अब दूसरी बात जो रही हमारी, ये कहा गया है कि इम्पॉर्टेंस ऑफ अंडरस्टैंडिंग इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन. तो लेट मी बिफोर स्टार्टिंग फ्रॉम द कॉन्स्टिट्यूशन लेट मी गिव यू एन बेसिक फैक्ट्स अबाउट व्हाट कॉन्स्टिट्यूशन इज, उसकी अंडरस्टैंडिंग की हम बाद में बात करते हैं. So to understand the constitution is important to understand what is power. So here you are, there is a principal of your college, of your school, right? This principal is having a power to say, anyone from here to say that, get out. Yes? He is having that power to say. But the same ayah cannot say that. Kyun? Kyun? Wo power ko samjhe, wo authority ko samjhe. अगर ये मुल्क है, दिस इज द कंट्री, राइट, एंड इफ योर प्रिंसिपल इज द वन हु इज हैविंग द पावर, राइट, एंड पावर इज एसेंशियल पूरी किसी भी दुनिया या किसी भी मुल्क को चलाने के लिए पावर का होना बहुत जरूरी है. वरना क्या होगा? सोशल डिसऑर्डर हो जाएगा. आप बोलेंगे मैंने सुन तो किसी की, आपका पड़ोसी बोलेंगे मैंने सुनवा किसी की. तो मेंटेन द बैलेंस इन द सोसाइटी, सोसाइटी के अंदर बैलेंस रखने के लिए. बैलेंस माने कैसा? कि भाई हर एक को गाड़ी इसी डायरेक्शन में चलाना है. मैं नहीं कह सकता हूँ कि मैं उल्टे डायरेक्शन चलाऊंगा गाड़ी, क्या होगा उससे?
एक्सीडेंट हो जाएगा। तो कॉन्स्टिट्यूशन, मैं इस मिसाल से आपको समझाना चाह रहा हूं कि योर प्रिंसिपल इज हैविंग अ पावर एंड यू पीपल ऑल आर सब्जेक्ट टू हिम, राइट? यू आर ड्यूटी बाउंड टू लिसन टू हिम, बट एट द सेम टाइम टू रेगुलेट हिज पावर देयर शुड बी सम डॉक्यूमेंट सो दैट अ पर्सन इज हैविंग एन अथॉरिटी। जैसे अथॉरिटी समझ गए होंगे आप, अथॉरिटी माने ताकत, या अथॉरिटी माने ताकत जो लेजिटिमेट है, लेजिटिमेट माने जो जायज है। मैं नाजायज ताकत की बात नहीं कर रहा हूं। इफ आई मैं कोई गुंडागर्ली का ये बोल रहा तो उसके लिए अप्लाई नहीं हो रहा है। उसके पास पावर है, ताकत है, लेकिन वो इलीगल है, लेजिटिमेट है, नाजायज है। लेकिन आपके प्रिंसिपल रहने दीजिए और एनी अदर अथॉरिटी पीपल, उनके पास पावर है जो लेजिटिमेट है। अब उसको कैसा इस्तेमाल करेंगे आप, उस चीज को इस्तेमाल, वो पावर का इस्तेमाल के लिए कुछ ऐसे सेट ऑफ प्रिंसिपल्स की जरूरत है, कुछ ऐसे प्रिंसिपल्स की जरूरत है, कुछ ऐसे वैल्यूज की जरूरत है। वो वैल्यूज जिस किताब में जमा होंगे वो कॉन्स्टिट्यूशन है। वो वैल्यूज क्या है आपके पास? ऑल आर इक्वल, नो पर्सन इज इक्वलिटी बिफोर लॉ, इक्वलिटी बिफोर, सारे लोग कानून के सामने बराबर है। ऐसा नहीं है कि अगर कोई जो है सुना जागीरदार है या कोई जो है सुना मुसलमान है तो उसके लिए अलग कानून है, कोई हिंदू है या कोई दलित है तो उसके लिए कानून अलग है। ऐसा है क्या? नहीं, क्यों? क्योंकि ये एक वैल्यू है जिसकी बुनियाद पे 60 साल से हिंदुस्तान चलता आ रहा है। उसी तरह से नो पर्सन शैल बी डिस्क्रिमिनेटेड बेस्ड ऑन हिज रिलीजन या कास्ट, क्लास, जो भी सारी चीजें। अब उसको आप कैसा अप्लाई करते हैं? लेट्स अज्यूम इफ यू गो टू सम प्लेस, एक गवर्नमेंट हॉस्पिटल में जाते हैं, वंस यू एंटर द गवर्नमेंट हॉस्पिटल नो वन कैन से दैट you are a Muslim or you are from the old city or you are from the new city or you are from the so and so caste, you are from the so and so religion. For that reason there is a separate apartment or separate ward for you. ये चीज़ आप समझिए कि constitution के अंदर जो सारी चीज़ें लिखी हुई है, it is not something very strange to you or strange to your day to day life. आज मैं निकल कर मदीना बिल्डिंग से आ रहा हूँ तो मैंने कमोपेश 3 पुलिस स्टेशन के जुरिस्डिक्शन को क्रॉस किया हूँ। मदीना माने एक पुलिस स्टेशन आपको वहां पे लगता है, फिर उसके बाद किलबत आता है, उसके बाद हुसैनी नंद पीएस, उसके बाद दूधबोली पीएस, राइट? अब यहाँ पे पुलिस ऑफिसर इज हैविंग अ वेरी लेजिटिमेट राइट टू स्टॉप मी एंड से दैट स्टॉप, यू कैन नॉट गो। उसके पास पावर है, यू कैन स्टॉप मी, राइट? अब वो पावर को कैसे एक्सरसाइज करेगा वो? और मेरे पास हक है कि मैं आपके पास पहुंचू, आई एम हैविंग अ राइट टू ट्रैवल, राइट? मैं आप मेरे पास हक है कि मैं कहीं पे भी जाऊं हिंदुस्तान के अंदर, बट मुझे यहां पे पहुंचना है। तो इसके लिए कितने हर्डल से देखिए आप कि दे कैन स्टॉप मी एंड से दैट यू आर नॉट ड्राइविंग प्रॉपरली और योर गाड़ी इज आउटडेटेड और यू आर हैविंग नो लाइसेंस और यू आर नॉट हैविंग एन हेलमेट एंड सो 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 सो। अब एट दिस पॉइंट ऑफ टाइम वो अपने राइट्स को कैसे, मैं मेरे पास राइट्स है, उसके पास ड्यूटी है। ड्यूटी क्या है उसको? कि कॉट मी इफ आई एम डूइंग एनीथिंग इलीगल या अनलॉफुल, आई एम हैविंग अ राइट टू ट्रैवल। अब इसमें बैलेंस कैसा करोगे आप? उसमें कॉन्स्टिट्यूशन आता है, उसमें यू गेट योर ओन फंडामेंटल राइट्स आर्टिकल 19 1 जी जो कहता है कि यू हैव अ राइट टू ट्रैवल, राइट? यू हैव अ राइट टू सेटल, आप कहीं भी सेटल हो सकते हैं। कई हमारे पास ऐसे हैदराबाद में कई ऐसे लोग हैं, दे आर कमिंग एंड माइग्रेटिंग फ्रॉम द डिस्ट्रिक्ट्स टू द हैदराबाद सिटी, और मैं अगर हूं तो मैं भी कहीं जा सकता हूं। या हमारे कई लोग ऐसे जो यहां से वहां जा रहे हैं, इज देयर एनी रेस्ट्रिक्शंस फॉर यू टू ट्रैवल और टू सेटल डाउन? यू डोंट हैव। अब हम आते हैं कि व्हाई आर वी डिस्कसिंग अबाउट द कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया। उससे कॉन्स्टिट्यूशन से पहले यह समझना जरूरी है, पावर को समझना बहुत जरूरी है। विदाउट पावर, या पावर अगर होगा, अगर पावर का इस्तेमाल अनरेगुलेटेडली होगा। अच्छा एक बात बताइए, what makes us to celebrate 15th August? What is the reason, basic idea? India got independent. ठीक है, ये तो एक आपकी bookish fact है। Anything deeper into that? What changed? भाई हम वही कलर था हमारा, वही हाइट थी हमारी, ताजमहल वही खड़ा हुआ है, चाइना भी वही खड़ा हुआ है, but why do we celebrate 15th August as our independence day? Independence is that we got the power from the British to the Indians. वो जो अथॉरिटी थी, that there was a transfer of power. वो पावर ट्रांसफर हुआ from Britishers to the Indians. उस पावर को रेगुलेट करने के लिए we need some document so that there will not be a civil unrest. माने ये कि अगर आप किसी के हुकूक, अगर किसी के पास पावर आता है, अच्छा ये बताइए, इसी चीज को जहन में रखते हुए we have
फाइव ईयर्स ऑफ इलेक्शंस। ये एक बेसिक है पॉलिटिकल सिस्टम को समझने के लिए। हर साल पांच साल हमारे पास इलेक्शंस होते हैं। व्हाई? बिकॉज देयर शुड नॉट बी अ पावर टू अ सिंगल हैंडेड ग्रुप, देयर शुड बी अ पीपल्स रिप्रेजेंटेशन। उसी हिसाब से आपके पास पब्लिक एम्प्लॉयमेंट के अंदर सरकारी रोजगार मिलता है। कैसा मिलता है सरकारी रोजगार? एग्जाम से मिलता है। डू वी फाइंड एन रिकमेंडेशन? एक जितने एग्जाम्स होते हैं वो कैसा होते हैं? टू मेंटेन द जस्टिस इन द सोसाइटी। अगर किसी के पास पावर है, अगर किसी का दादा या बाप जो है सुना सरकारी नौकर होता, क्या उसको उसके बच्चे को सरकारी नौकरी मिल जाएगी? इम्पॉसिबल है। क्यों? क्योंकि आपके पास राइट है कि आप जो है सुना पब्लिक एम्प्लॉयमेंट में आ सके। तो उसको रेगुलेट करने के यू हैव ऑल द सिस्टम्स। माय डीपर डीपर अंडरस्टैंडिंग में नहीं जा रहा हूं। नाउ मूविंग ऑन टू द फंडामेंटल राइट्स। कॉन्स्टिट्यूशन की सबसे इंपॉर्टेंट चीज ये है कि इट इज नॉट जस्ट अबाउट द सिटीजंस ऑफ इंडिया टू अंडरस्टैंड अबाउट कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया, बट ऑल्सो द स्टेट द एडमिनिस्ट्रेशन। जो क्योंकि हमारे या शहरियों के ताल्लुक से हिंदुस्तान के दस्तूर के अंदर सिर्फ एक ही हिस्सा है, वो है फंडामेंटल राइट्स एंड फंडामेंटल ड्यूटीज। बाकी का पूरा जो स्ट्रक्चर है कॉन्स्टिट्यूशन का, देयर आर 13 पार्ट्स उसमें और अमेंडमेंट्स में 395 आर्टिकल्स फर्स्ट में रहे, फिर उसके बाद अभी जो है 401 आर्टिकल्स आ चुके हैं। एंड मच ऑफ द पार्ट इज अबाउट हाउ टू रन द कंट्री, दोज हु आर इन द पावर। जो लोग पावर में हैं उनके बारे में है कि वो कैसा रेगुलेट करें कंट्री को, हाउ दे हैव टू डू, कैसा वो इस कंट्री को रूल करें, उसका कोड ऑफ कंडक्ट क्या होना चाहिए, हाउ डू दे स्पेंड द मनी। आपको मालूम होना चाहिए कि व्हाट एवर थिंग। लेट्स मूविंग ऑन टू द डिस्कशन फ्रॉम द पावर। अच्छा, पावर जब आप बात कर रहे हैं तो ऑन एवरी सेगमेंट फॉर एवरीथिंग दैट यू परचेज यू पे द टैक्स। एंड वेयर द टैक्स गोस टू? गवर्नमेंट मनी पब्लिक ट्रेजरी में जाता है, राइट? गवर्नमेंट मनी गवर्नमेंट तो बिल आती पब्लिक ट्रेजरी में जाता है। फिर वो जो पैसा आता है उसका कैसा इस्तेमाल हो, उस पर भी कॉन्स्टिट्यूशन का डिस्कशन है मजीद कि हाउ डू वी यूज। आपको मानना चाहिए कि करो आपके पास इंडिया इज थर्ड लार्जेस्ट जीडीपी, इसको रेगुलेट करने के लिए भी कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया के पास एक प्रोविजन है। तो कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया इज नॉट जस्ट अबाउट योर राइट्स एंड ड्यूटीज। यस इट इज देयर बट इट इज नॉट रिस्ट्रिक्टेड टू दैट। इट इज अबाउट हाउ टू रूल, द मैकेनिज्म्स फॉर द पावर, हाउ टू एक्सेस द पावर, पावर का कैसा इस्तेमाल करें उस पर उसकी तवज्जो। नेक्स्ट मूविंग ऑन टू द फंडामेंटल राइट्स। फंडामेंटल राइट्स अगर आप बात करें, इफ समथिंग इज फंडामेंटल राइट उसकी वजह क्या है, व्हाई इट इज फंडामेंटल इन नेचर, व्हाट डू यू मीन बाय फंडामेंटल? फंडामेंटल माने क्या? ये साइलेंस में रुक गया बोल के रहे हैं, पीपल थिंकिंग टू व्हाट डू यू मीन बाय फंडामेंटल? फंडामेंटल के माने क्या? समथिंग दैट इज वेरी एसेंशियल टू एग्जिस्ट। अगर फंडामेंटल माने यहां पे ये बिल्डिंग है, इसके नीचे जो कॉलम्स है अगर उसको आप हटा देंगे तो क्या होगा, बिल्डिंग गिर जाएगी, तो वो फंडामेंटल हुआ ना। तो इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन, ये स्टेट जो हमारा है, स्टेट जो स्टेट हम अब आप ज्योग्राफी के अंदर देखते हैं, इंडिया की स्टेट है 29 कंट्रीज 29 स्टेट्स है, इसके अंदर 7 यूनियन टेरिटरीज है। ऑल दीज आर द स्ट्रक्चर्स। उसकी बुनियाद क्या है? उसकी बुनियाद क्या है? कॉन्स्टिट्यूशन। और उस कॉन्स्टिट्यूशन की बुनियाद क्या है? फंडामेंटल राइट्स। स्टेट एक पूरा मैकेनिज्म है जिसके अंदर जुडिशियरी आ रही है, जिसके अंदर लेजिस्लेचर आ रहा, जो एमपी एमएलए कॉर्पोरेटर आपका इलेक्ट होता वो आपका पूरा लेजिस्लेचर बन रहा, फिर उसके अंदर से जो मेजोरिटी में आ रहे हैं वो जो है सुना आपके चीफ मिनिस्टर्स बनते हैं, प्राइम मिनिस्टर्स बनते हैं, अदर मिनिस्टर्स बनते, राइट? एट द सेम टाइम यू गॉट द जुडिशियरी जिसके अंदर आप मैजिस्ट्रेट्स हैं, आपके जो लॉ को इंप्लीमेंट कर रहे हैं, लेजिस्लेचर लॉ को बना रहा, ठीक है? एंड द एग्जीक्यूटिव क्या है? जो लॉ को इंप्लीमेंट कर रहा, राइट? कॉर्पोरेटर हो गया आपका, एमएलए हो गया, एमपी हो गया, सारे जैसे दे आर द लॉ मेकर्स एट द सेम टाइम लॉ इंप्लीमेंटिंग अथॉरिटीज। तो मूविंग ऑन टू द फर्दर हम डिस्कशन करेंगे बिकॉज़ आई एम रिस्ट्रिक्टेड टू माय टाइम, सो आई विल रिस्ट्रिक्ट टू द फंडामेंटल राइट्स। नाउ कमिंग टू दैट, सो व्हाई इट इज फंडामेंटल इन नेचर, इट्स रिमेंबर वन थिंग। ये मैं आपको बताता हूं कि अगर आपके नाना या दादा जिंदा है तो उनसे पूछिए इमरजेंसी क्या थी। इमरजेंसी जो इंदिरा गांधी इमरजेंसी लाई थी 1974 में इंडिया के अंदर, इमरजेंसी आई इंडिया में, तीन वक्त इमरजेंसी आई, दो वक्त तो जो है ना एक्सटर्नल थ्रेट की तरफ से आई, तो दूसरी तीसरी वक्त वो आई इंटरनल सिक्योरिटी की वजह से। एंड दिस इज इंपॉर्टेंट टू अंडरस्टैंड कि आप अगर शहरी है, मैं ये कह रहा हूँ कि अगर आप बादशाही में होते या आप जो है एरिस्टोक्रेसी में होते, एरिस्टोक्रेसी माने जागीरदाराना निज़ाम होता, तो आपके पास जिम्मेदारी नहीं थी ये सब चीज़ें जानने की, क्योंकि हुक्मरान बदलते थे लेकिन आपका काम वही रहता था। अगर आपका दादा किसान है या आपका दादा जो है सुना कारपेंटर है या आपका दादा जागीरदार है, तो आप बाय डिफॉल्ट
जागीरदार बनते थे आप, अगर आपका दादा या बाप जो है टीचर है तो आप भी टीचर बनते थे, तो हेरिडिटरी प्रोफेशन था वो, राइट। सिस्टम के अंदर पहले जो निजाम बदला, तब्दीली आई, जो आप इंडिपेंडेंस डे मनाते हैं उसके अंदर क्या तब्दीली आई, अब जरूरी नहीं है कि कारपेंटर का बच्चा कारपेंटर बने, वो जो है सुना एक सरकारी अफसर भी बन सकता है। तो ये एक हो गई। पर दूसरी बात ये रही कि ये सिटीजन होने की तरफ से आप अपने हुक्मरान को चुनते हैं, तो ये बहुत बड़ी जिम्मेदारी है शहरी, क्योंकि आप अगर कहीं कोताही करेंगे तो फिर उसका बवाल आप पर आएगा। अक्सर पहली दुनिया में ऐसा नहीं था, दुनिया में हुक्मरान कुछ लोग जाते थे सरहदों पर लड़ते थे, जंग आते थे, और लोग जो लोग नॉन बैटल है, जो नॉन काम बैठे, जो लोग जंग नहीं लड़ते, वो लोग अपने काम में मसरूफ होते थे। किसान अपना काम कर रहा है, बादशाह मतलब तब भी किसान को अपना अनाज देना ही देना है लोगों को, अगर कोई कॉबलर है या कोई दूसरा और प्रोफेशन है, ट्रेडर है तो ट्रेडर है वो। लेकिन इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन आने के बाद दिस हैज आपके होराइजन, सिटीजन के होराइजन बहुत बढ़ चुके हैं, अब यहाँ पे सिटीजन के ऊपर काफी जिम्मेदारी है। तो इस वजह से आज हम यह डिस्कशन इसलिए कर रहे हैं कि सिटीजन के ऊपर जो जिम्मेदारी डाली गई है वो है अपने हुक्मरानों को चुनना। और आप अगर हुक्मरान को कोई बात कहते हैं तो डायरेक्टली आप अपने आप को कह रहे हैं, पहली चीज। इट इज यू होम टू बी ब्लेम फॉर, पहली चीज। कोई भी नहीं, इट्स नॉट जस्ट अबाउट एक्स वाई जेड पार्टी, मैं नहीं कह रहा हूं। नाउ मूविंग ऑन, एक बात पे हमारी मैं बात खत्म करता हूं। फंडामेंटल राइट्स ये क्यों है फंडामेंटल इन नेचर? जब इमरजेंसी आई तो कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया भी खत्म हो गया था। जब इंदिरा गांधी की हुकूमत आई थी तो इवन कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया के अंदर कहा गया था कि दीज लॉज आर नॉट इंप्लीमेंटेड। तो जब सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया के एक जज ने कहा था कि इवन इफ द कॉन्स्टिट्यूशन गेट्स एब्रोगेटेड, इवन इफ कॉन्स्टिट्यूशन गेट्स अनइंप्लीमेंटेड, फंडामेंटल राइट्स विल स्टिल एग्जिस्ट। व्हाई? बिकॉज़ फंडामेंटल राइट्स आर नॉट फंडामेंटल बिकॉज़ दे आर इनटू द कॉन्स्टिट्यूशन, दे आर फंडामेंटल फॉर दैट रीजन दे आर इनटू द कॉन्स्टिट्यूशन। कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया में है बोलकर वो फंडामेंटल राइट्स नहीं है, वो एक इंसान के लिए फंडामेंटल है इसलिए वो कॉन्स्टिट्यूशन में। So they are very much part of the human जैसा human nature, जैसा आप जमीन है, जमीन के अंदर gravity है, आप जमीन के अंदर से gravity निकाल सकते क्या? Impossible है। तो उसी तरह से एक शहरी से आप अपने fundamental rights नहीं खींच सकते, even if the constitution of India goes, but still the fundamental rights will be existing। ये एक नुक्ता है जो आप fundamental rights के बारे में समझना है। तो this is what I was supposed to produce before you. And I'm very much thankful to the Sadbhavana Manch and then the New Model School and Mundur Sahab for giving me an opportunity to express myself in this gathering of youngsters. Thank you. Dais par baithe hue guest, Skilwat Sadbhavana Forum ke President Janab Shravan Kumar Sahab और एडवोकेट अब्दुल मुहीब साहब, एडवोकेट सैयद रियासुद्दीन साहब और सद्भावना फोरम के वाइस प्रेसिडेंट जनाब खलीलुर रहमान साहब और पीआर सेक्रेटरी जनाब मंजूर साहब और एग्जीक्यूटिव मिनिस्टर जनाब गुलाम मोइन साहब। और ये नेशनल लॉ डे के मौके पर सद्भावना फोरम ने जो कॉम्पिटिशन्स रखे थे, एजुकेशन और एसे राइटिंग कॉम्पिटिशन, इसमें पार्टिसिपेट होने वाले तमाम स्टूडेंट्स, टीचर्स, करस्पॉन्डेंट्स, आज हम 26 नवंबर 2022 को नेशनल लॉ डे, जिसको संविधान दिवस भी कहा जाता है, वो मना रहे हैं। ये इसलिए मनाया जाता है कि आज के दिन 1949 में हमारी जो कॉन्स्टिट्यूंट असेंबली थी फॉर्मली अडॉप्ट की कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया को, और ये कॉन्स्टिट्यूशन इन्फोर्स हुआ, इंप्लीमेंट हुआ 26 जनवरी 1950। अभी कॉन्स्टिट्यूशन के बारे में, लॉ के बारे में हमारे दो काबिल एडवोकेट्स जनाब मुहीब साहब और सैयद रियासुद्दीन साहब ने बड़ी तफसील के साथ हमारे सामने गुफ्तगू रखी। मैं ये बताऊं कि आज का दिन क्यों मनाया जाता है हमारे भारत के अंदर, वो ये कि इंडियन सिटीजन्स के अंदर अवेयरनेस रहे और कॉन्स्टिट्यूशन की इंपॉर्टेंस जो है मालूम,
डॉक्टर भीमराव अंबेडकर साहब जो ड्राफ्टिंग कमेटी के चेयरमैन रहे, जिनको फादर ऑफ इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन भी कहा जाता है, और फिर इनके साथ एक ड्राफ्टिंग के लिए कमेटी मेंबर्स थे, उन सब ने मिलकर ये कॉन्स्टिट्यूशन को बनाया। आज जो कॉन्स्टिट्यूशन जिस शक्ल में मेरे आपके पास है, इसका अंदाजा हमको और आपको इस बात से होगा कि डॉक्टर भीमराव अंबेडकर साहब ने तकरीबन दुनिया के पूरे वर्ल्ड के 60 कंट्रीज के कॉन्स्टिट्यूशंस की स्टडी की, उसके बाद ये भारत का जो है कॉन्स्टिट्यूशन वजूद में आया। वो सारे कॉन्स्टिट्यूशंस की स्टडी के नतीजे में हर कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर जो खास अच्छी चीजें थी, जो ह्यूमन राइट्स की थी, फंडामेंटल राइट्स की थी, वो सारी चीजें जो है लेकर इकट्ठा की गई। हमारा कॉन्स्टिट्यूशन डिक्लेयर करता है कि द कंट्री इज सोवरेन, सेकुलर, सोशलिस्ट एंड डेमोक्रेटिक रिपब्लिक। इट अज्यूर सिटीजन्स इक्वली लिबर्टी एंड जस्टिस, कि सारे सिटीजन्स को लिबर्टी और जस्टिस मिलेगी। अभी आपने पूरे बच्चों ने माशाल्लाह जितने यहाँ पर मौजूद हैं, प्रेम्बल की बात आई तो सबने जबानी तौर पर प्रेम्बल जो है पढ़कर सुनाया, सबको याद है इंडिया का प्रेम्बल। ये बड़ी खुशी हुई मुझे सुनकर। हमारा प्रेम्बल क्या कहता है? द प्रेम्बल इज अ ब्रीफ स्टेटमेंट विच रिकॉर्ड्स द एम्स एंड एस्पिरेशंस ऑफ द पीपल ऑफ इंडिया। द कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया रीड्स, वी द पीपल ऑफ इंडिया having solemnly resolved to constitute India into a sovereign, socialist, secular, democratic republic and to secure to all the citizens। ये constitution हमको और आपको guarantee देता कि justice for all, liberty, justice, social, economical and political liberty is for all, and thought, expression, belief, faith and worship, equality of status and opportunity, and to promote among them all। फिर यह दस्तूर कहता है, fraternity assuring the dignity of the individual and the unity and integrity of the nation। In our constituent assembly, the 26th day of November 1949, we hereby adopt, enact and give to ourselves this constitution। आपको मालूम होना चाहिए, एडवोकेट व्यास साहब ने आपसे पूछा था 1947 में क्या हुआ, हमारा देश आजाद हुआ था। आजादी के बाद 1947 से 1950 तक हमारे इस देश के अंदर, भारत देश के अंदर, आजादी से पहले जो कॉन्स्टिट्यूशन था, जो ब्रिटिश गवर्नमेंट चलाती थी, वही कॉन्स्टिट्यूशन के मुताबिक इंडिया की गवर्नमेंट चलती रही, जब तक कि 1950 में ये नया कॉन्स्टिट्यूशन इंप्लीमेंट हुआ और फिर उसके बाद ये कॉन्स्टिट्यूशन के मुताबिक काम चलता रहा। आज का दिन जहां हम सेलिब्रेट कर रहे हैं नेशनल कॉन्स्टिट्यूशन डे, नेशनल लॉ डे, वहीं पर मैं दावत देता हूं, सबको इनवाइट करता हूं कि आज हम रिव्यू भी करें और सेल्फ अकाउंटेबिलिटी की तरफ भी जाए कि देखें कि एज ए सिटीजन जो गारंटी हमारा कॉन्स्टिट्यूशन देता है वो हमको मिल रहा है या नहीं, और हमारे लॉ मेकर्स और लॉ इन्फोर्समेंट अथॉरिटीज भी अपना असेसमेंट करें, अपना जायजा लें, देखें कि जो अथॉरिटी उनको दी गई है क्या उसका मिसयूज तो नहीं कर रहे हैं, उसको गलत इस्तेमाल तो नहीं कर रहे हैं। आज का दिन वो एहतसाब का दिन भी है, अकाउंटेबिलिटी का दिन भी है। मैं चंद रीजंस आपके सामने रखूंगा। एडवोकेट रियाज ने बड़े अच्छे एग्जाम्पल के साथ आपके सामने लॉ को समझा दिया, फंडामेंटल राइट्स को भी समझा दिया, लेकिन किसी भी कंट्री के लिए, किसी भी सोशल सोसाइटी के लिए लॉ क्यों जरूरी है, कानून क्यों जरूरी है? लॉ इज ए सिस्टम ऑफ रूल्स डिजाइन टू रेगुलेट बिहेवियर इन बोथ पब्लिक एंड प्राइवेट सोसाइटी, सोशल और गवर्नमेंट इंस्टीट्यूशंस क्रिएट एंड एनफोर्स दीज लॉज।
Humans have been making laws for thousands of years. ऐसा नहीं है कि दुनिया में अभी 70 साल पहले कानून बना है, 70 साल पहले लॉ बना है, ऐसा नहीं है। जब से ह्यूमैनिटी एग्जिस्ट करती है, किसी न किसी शक्ल में लॉ दुनिया में रहा है। और फिर कई कैटेगरीज के लॉज हैं, क्रिमिनल लॉ है, सिविल लॉ है और बहुत सारे दूसरे लॉ। तो मैं आपको चंद रीजंस बताना चाहता हूं कि लॉ क्यों जरूरी है। पहला रीजन ये है कि लॉ सेट द स्टैंडर्ड फॉर एक्सेप्टेबल एंड अनएक्सेप्टेबल बिहेवियर्स, कि सोसाइटी के अंदर, कंट्री के अंदर एक्सेप्टेबल बिहेवियर क्या है, अनएक्सेप्टेबल बिहेवियर क्या है, ये लॉ बताता है। एटीट्यूड्स मोस्ट बेसिक, द लॉ इज अबाउट मिटिगेटिंग कॉन्फ्लिक्ट। When creating laws, society is reckoned with what divides conflicts. For example, murder and theft are obvious and have been included in laws stretching back to ancient times. However, as time goes on and societies change, what's considered acceptable changes to legal system adopted so they can provide clarity and context for unacceptable actions. They also offer guidelines for appropriate consequences. Law kya hai? Law insaaf tak rasai karta hai, insaaf ke liye access deta hai har citizen ko. Law ke zariye se insaaf milta hai. Abhi kisi ne kisi ko punch kar diya, bite maar diya aur phir kisi ko wo punch laga। एक यह है कि जो पंच खाया वो खामोश बैठ जाए, अपना बदला नहीं ले सके, उसको उसका बदला न मिल सके। लेकिन कौन पंच मारा, किसको पंच लगा, इससे हटके कि लॉ ब्रेक हो, लॉ ब्रेक हुआ, कंट्री का लॉ ब्रेक हुआ, यानी पंचिंग के खिलाफ जो लॉ था, कोई किसी को बगैर किसी वजह से न मारे, ये लॉ ब्रेक हुआ। Everyone in the society and not just a privileged few must have equal access to justice through the law. ये law society के खास तबके के लिए, category के लिए, status के लोगों के लिए नहीं, ये law हर citizen के लिए है, irrespective of caste, creed and religion and irrespective of status of that citizen. फिर तीसरी चीज है, law क्या है? law रहने से हर citizen protected है, सेफ रहता है सिटीजन। लॉ डोंट ओनली रिस्पॉन्ड टू इनजस्टिसेस एंड हार्म, दे वर्क टू प्रिवेंट देम। फूड सेफ्टी लॉज आर ए प्राइम एग्जांपल। इन द पास्ट द फूड इंडस्ट्री वाज हॉरिडेंसली अनरेगुलेटेड। पहले क्या था, फूड इंडस्ट्री रेगुलेटेड नहीं थी, तो लोग क्या करते थे, खाने में ऐसी चीजें मिला देते थे, ग्रेन्स में ऐसी चीजें मिला देते हैं जो लोगों के हेल्थ के लिए खराब होती थी। तो उसके लिए दुनिया में फूड सेफ्टी लॉ बनाया गया। ऐसा नहीं, ये भी पहले ही आया। हम डिवाइन बुक्स पढ़ते हैं, सबसे पहले फूड का क्या खाना चाहिए, क्या ना खाना चाहिए, वो लॉ है वो डिवाइन क्रिएटर ने बनाया। जब आदम हव्वा हेवन में थे तो उसने उनको प्रोटेक्ट किया कि वो एक ट्री का जो है फूड नहीं खाना। तो ये शुरू से गए इस दुनिया के अंदर रहा है ये लॉ। लेकिन क्या हुआ, उन्होंने लॉ ब्रेक किया तो उनको एक्सपेल कर दिया गया हेवन से और जब दुनिया में लाया गया। फिर जो कोई उसमें बताया गया कि जो कोई उस डिवाइन लॉ क्रिएटर के लॉस को फॉलो करेगा वो वापस फिर अपने हेवन में जाएगा, और जो कोई उस लॉस को ब्रेक करेगा वो फिर हेल में जो है जाएगा। ये बात हमको डिवाइन बुक्स बताती है। आपको बताऊं 1400 ईयर्स बैक, आज नहीं, 200 साल पहले नहीं, 1000 साल पहले नहीं, 1400 साल पहले एक प्रॉफिट होते थे, प्रॉफिट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, पीस बी अपॉन हिम, वो बाजार से गुजर रहे थे तो उन्होंने देखा कि गेहूं है, एक गेहूं बेचने वाला, वीट बेचने वाला वीट बेच रहा। उन्होंने कहा कि बहुत अच्छे गेहूं है, बहुत अच्छे वीट है, अच्छी क्वालिटी दिख रही। फिर उन्होंने उसमें हाथ डाला, उस अनाज के यह कंटेनर के अंदर हाथ डाला तो अंदर पूरा गीला था, कच्चा था। तो उन्होंने कहा कि जो आदमी हमारे बाजार में धोखा दे लोगों को, चीट करे लोगों को, वो हम में से नहीं, वो हमारे में से नहीं हो सकता चीट करने वाला। 18th और 19th सेंचुरी में अमेरिकन फूड
जो है प्रोड्यूसर्स, उन्होंने मिलावटें की, दूध में मिलावट की, मसालों में मिलावट की और लोगों को धोखा दिया और लोगों की उसके जरिए से सेहत खराब किया। तो फिर और 1906 के अंदर प्रेसिडेंट रोजवेल्ट और उनकी कांग्रेस ने प्योर फूड एंड ड्रग एक्ट बनाया और मीट के लिए इंस्पेक्शन का सिस्टम बनाया और मार्केट के अंदर जो है पूरा फूड सेफ्टी रेगुलेशंस लाए। हमारे भारत के अंदर 1954 में सेफ्टी, फूड सेफ्टी लॉ जो है बनाया गया ताकि लोग फूड के अंदर एडल्ट्रेशन ना करें और लोगों को जो है धोखा ना दे सके, ये लॉ हमारे पास बनाया गया। टुडे फूड सेफ्टी लॉज प्रोटेक्ट द पब्लिक फ्रॉम पोटेंशियली फेटल फूड पॉइजनिंग। ये लॉज जो है शहरियों को, सिटीजन्स को प्रोटेक्ट करते हैं कि वो हानिकारी जो नुकसान पहुंचाने वाले फूड से उससे बचाए जा सके। और बहुत सारे लॉज ऐसे भी हैं जो समाज के अंदर जो वल्नरेबल पीपल है, डाउनट्रोडन है, सफेस्ट ग्रुप है समाज के अंदर, उनको प्रोटेक्ट करने के लिए भी लॉ बनाया जाता है। और ये लॉ भी ऐसा नहीं है कि आज ही बनाया गया हो, इससे पहले भी लोगों को ढेर ऐसे लॉज जो है बनाए गए। जैसे मैंने प्रॉफिट पीस भी अपॉन हिम का एक मिसाल दिया, ऐसे ही उन्होंने कहा एक मर्तबा कि पूरी ह्यूमैनिटी एक आदम और ईव की जो है औलाद है, इस तरह से सब समान, समाज के अंदर सम्मान है, सब बराबर है, इक्वल है, सब जो है इक्वल इक्वल है। कोई अरब कोई नॉन अरब पे जो है बड़ा नहीं है, कोई काला गोरे पे बड़ा नहीं है, कोई गोरा काले से बड़ा नहीं है, सारी इंसानियत एक सा है। सबसे बड़ा वो है जो दुनिया में, जो इस वर्ल्ड के अंदर सबसे ज्यादा अपने क्रिएटर से डरने वाला है, ये उन्होंने बताया था। आप देखते हैं यूनाइटेड स्टेट्स में और यानी सेक्स डिस्क्रिमिनेशन था और ऑस्ट्रेलिया के अंदर ये डिस्क्रिमिनेशन था, इन्होंने उस दौर में इसके डिस्क्रिमिनेशन के खिलाफ एक लॉ बनाया। हमारे भारत में द शेड्यूल्ड कास्ट एंड द शेड्यूल्ड ट्राइब प्रिवेंशन ऑफ एट्रोसिटीज एक्ट 1989, उसका जो सही नाम है, वाज इनएक्टेड बाय द पार्लियामेंट ऑफ इंडिया टू प्रिवेंट एट्रोसिटीज एंड हेट क्राइम्स अगेंस्ट द शेड्यूल्ड कास्ट एंड शेड्यूल्ड ट्राइब। द एक्ट इज पॉपुलरली नोन एज द SCST एक्ट, POA और सिंपली एट्रोसिटीज एक्ट। तो समाज के अंदर जो सप्रेस्ड ग्रुप रहता है, वल्नरेबल ग्रुप रहता है, उसके प्रोटेक्शन के लिए भी लॉ बहुत जरूरी है, उसको प्रोटेक्ट करता है लॉ। तो ऐसे लॉ को नेगेटिव लॉ बोलते हैं। फिर इसके बाद एक और एक इसकी जरूरत यह है, द प्रोसेस ऑफ क्रिएटिंग लॉज एनकरेजेस सिविल एंड पॉलिटिकल एंगेजमेंट। इसके जरिए से सिविल और पॉलिटिकल एंगेजमेंट बढ़ता है। फिर ये लॉ क्या है, इसलिए ये लॉ के जरिए से वैरायटी ऑफ कैरियर ऑप्शंस हमारे सामने आते हैं। हमारे सामने एडवोकेट मुफीद साहब ने बहुत डिटेल के साथ क्या अपॉर्चुनिटीज है, एक तो यह है कि लॉ मालूम करना चाहिए, दूसरा यह है कि आप एडवोकेट बन सकते हैं, लॉ के रिसर्चर बन सकते हैं, जज बन सकते हैं, सिविल से लेकर सुप्रीम कोर्ट के जज तक आप जो है बन सकते हैं, पब्लिक प्रोसिक्यूटर बन सकते हैं। लॉ के अंदर एक वैरायटी ऑफ जो है अपॉर्चुनिटीज हैं, कैरियर अपॉर्चुनिटीज, जिसकी तफसील से हमारे एडवोकेट साहब ने आपके सामने रखी। फिर लॉ इज इम्पॉर्टेंट है, जिसकी मिसाल एडवोकेट व्यास ने दी, पीस मेंटेन करने के लिए, हार्मनी मेंटेन करने के लिए कंट्री के अंदर लॉ बहुत जरूरी है, एसेंशियल है, क्योंकि ये कॉन्फ्लिक्ट को, कॉन्फ्लिक्ट जो पैदा हो जाते हैं उसको जो है रिजॉल्व करके समाज के अंदर, सोसाइटी के अंदर पीस और जस्टिस को जो है बढ़ाता है। अगर लॉ इज एसेंशियल अबाउट मिटिगेटिंग कॉन्फ्लिक्ट एंड टू मेंटेनिंग पीस, दिस इज बिकॉज इनजस्टिस फ्यूल्स कॉन्फ्लिक्ट। अगर इनजस्टिस होगी समाज के अंदर, सोसाइटी के अंदर, वो किसको फ्यूल करेंगे, क्या भड़ाएगा, फसाद भड़काएगी समाज के अंदर, इन अनरेस्ट भड़काएगी समाज के अंदर। तो इसलिए जस्टिस जो है प्रिवेल करना बहुत जरूरी है। इफ डिस्ट्रक्शन बिहेवियर्स आर अलाउड टू फ्लरिश विदाउट रेमेडी, पीपल विल सफर एंड बिकम डिससैटिस्फाइड विद देयर गवर्नमेंट्स। है ना, समाज के अंदर अगर आप डिस्ट्रक्टिव बिहेवियर को अलाउ करेंगे, इनकरेज करेंगे, उसको रोकेंगे नहीं, तो फिर वैसे जो है लोग उस गवर्नमेंट से डिससैटिस्फाइड हो जाएंगे। और फिर अगर समाज के अंदर जस्टिस इनइक्वली अप्लाई की जाएगी,
ये भी समाज के अंदर कॉन्फ्लिक्ट को हवा देगी और फसाद को भड़काएगी, इनजस्टिस को भड़काएगी। तो फॉर द सेक ऑफ पीस सोसाइटीज नीड्स टू स्ट्रेंथन देयर रूल ऑफ लॉ एंड एंजोर दैट इट्स फेयर। समाज की हार्मनी के लिए, सोसाइटी के पीस के लिए ये जरूरी है कि जस्टिस को जो है इंश्योर किया जाए, दैट टू फेयर जस्टिस एंड जस्टिस फॉर ऑल को इंप्लीमेंट किया जाए, तभी समाज एक अच्छा पीसफुल और हार्मोनिक समाज बन सकता है। फिर सोशल प्रोग्रेस के लिए भी समाज लॉ की बहुत जरूरी है। वकील साहब ने तफसीली उसके मिसालें दी है, मैं उसमें तफसील में नहीं जाऊंगा। और फिर क्या है, लॉ जो है ह्यूमन राइट्स को जो है रियलिटी में कन्वर्ट करता है। ह्यूमन राइट्स जो है इंप्लीमेंट होते हैं लॉ के जरिए से। अगर लॉ ना हो लॉ नहीं हो तो क्या होने वाला, विदाउट लॉ ह्यूमन राइट्स वुड बी एन एब्स्ट्रैक्ट कॉन्सेप्ट। अगर लॉ नहीं होगा तो ह्यूमन राइट्स सिर्फ पेपर में लिखी हुई जो है लाइन होगी, चंद वर्ड्स होंगे, उससे ज्यादा कुछ भी नहीं होगा। तो ह्यूमन राइट्स को इंप्लीमेंट करने के लिए भी लॉ जरूरी है। लॉ के जरिए से बेसिक ह्यूमन राइट्स को जो है इंश्योर किया जा सकता है। और एक आखिरी बात, मैं अपनी बात करते हुए अपनी बात को खत्म करना चाहता हूं कि लॉ जो है ऑलवेज गुड नहीं होता, कभी कभी लॉ सोसाइटी के लिए बैड भी हो जाता है। कब बैड हो जाता है, जब जैसे कि हमारे एडवोकेट साहब ने कहा कि पावर जो है जरूरी है किसी कंट्री को, किसी इदारे को, किसी इंस्टीट्यूशन को चलाने के लिए। जैसे स्कूल को प्रिंसिपल साहब है, करस्पॉन्डेंट साहब चलाते हैं, ऐसे ही कंट्री को जो है प्रधान सेवक चलाते हैं या राष्ट्रपति चलाते हैं इस कंट्री को। अगर वो पावर का मिसयूज कर दे, अपने पावर को बढ़ाने के लिए उस लॉ को यूज करे, तो ये हानिकारक हो जाता है लॉ उस मौके पर। तो लॉ जो है लोगों की भलाई के लिए इस्तेमाल होना चाहिए और ये अपने पावर को बनाने के लिए इल्लीगल वेज में लॉ को नहीं जो है इस्तेमाल नहीं करना चाहिए। ऐसा करेंगे तो लॉ जो है नुकसान का बास हो। अब जैसे ट्रैफिक में आप रूल तोड़े, अभी ट्रैफिक की मिसाल दिए थे आप, सिग्नल तोड़ के निकल गए, क्या करती फाइन डालते आप, तो ये फाइन जो है लॉ को ओबे कराने के लिए होता है। फाइन इसलिए नहीं होता है कि ट्रेजरी को भरा जाए और लोगों को डेप्ट में डाला जाए, खर्ज में मुब्तला कर दिया जाए, उनकी जो है मईशत को, उनकी इकोनॉमी को कमजोर कर दिया जाए, इसके लिए फाइन्स नहीं होते हैं। फाइन्स इसलिए डाले जाते हैं, फाइन्स इसलिए रखे जाते हैं ताकि लोग जो है लॉ को अवॉइड करने वाले बन जाए, लॉ तोड़ने वाले ना बन जाए। तो फाइन अगर गवर्नमेंट डालती है तो लॉ को ओबे करने की खातिर ही इस्तेमाल किया जाए। खजाना भरने के लिए, ट्रेजरी भरने के लिए जो है इस तरह के फाइन्स को आवाम पे नहीं लगाने चाहिए। अगर ऐसे करेंगे तो इन दीज केसेस लॉस एंड ऑफ वायलेटिंग ह्यूमन राइट्स इंस्टेड ऑफ प्रोटेक्टिव लॉ। अगर ऐसा करेंगे कि लॉ जो है ह्यूमन राइट्स को वायलेट करेगा, अगर अपने पावर के को बढ़ाने के लिए अगर गवर्नमेंट्स इस्तेमाल करेंगे पावर लॉ को, अपोजिशन को सप्रेस करने के लिए गवर्नमेंट्स अगर लॉ को इस्तेमाल करेंगे, तो ये लॉ उस मौके पर जो है हानिकारक हो जाता है, नुकसान का बास हो जाता है। तो लॉ जो कॉन्स्टिट्यूशन आज हमको मिला है हमारी कंट्री के अंदर, ये कोई आसानी से नहीं मिला है। इसका मुझे और आपको अंदाजा होना चाहिए, एक कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली थी, उसके मेंबर्स थे, उन्होंने काफ़ी देशों के लॉ को पढ़ा है। आपको मैंने बताया कि 60 कंट्रीज के लॉ की स्टडी की गई और उसके बाद ये संविधान बनाया गया। ये भारत का जो है संविधान आज हमारे और आपके हाथों के अंदर है। इस संविधान को आज हम लॉ डे के मौके पर, नेशनल लॉ डे के मौके पर ये हम दावत देंगे, हम लोगों को कहेंगे कि हम एज ए सिटीजन अपना जायजा लेकर देखेंगे कि जो फंडामेंटल राइट्स हमको इंश्योर किए गए हैं कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर, वो हमको आज 70 ईयर्स के बाद मिल रहे हैं या नहीं मिल रहे हैं। और फिर जो लॉ बनाने वाली फोरम्स हैं, लेजिस्लेचर है, पार्लियामेंट है, क्या ये अपने इख्तियार को, अपने अथॉरिटी को सही इस्तेमाल कर रहे हैं या मिसयूज कर रहे हैं। फिर लॉ इन्फोर्समेंट अथॉरिटीज हैं, जुडिशियरी है, और उसके बाद दूसरे जो है पुलिस और तीसरे महकमे हैं, इनको भी अपना अकाउंटेबिलिटी देखना चाहिए, असेसमेंट करके देखना चाहिए कि वो लोग लॉ को इम्प्लीमेंट करने के सिलसिले में कहीं लोगों के साथ इनजस्टिस तो नहीं कर रहे हैं, जुल्म तो नहीं कर रहे हैं, नाइंसाफी तो नहीं कर रहे हैं। तो आज का दिन सेलिब्रेशन का भी है और
आज का दिन अकाउंटेबिलिटी का भी है, तो ये अवेयरनेस हमारे स्टूडेंट्स के अंदर भी होना चाहिए कि लॉ क्या है, कॉन्स्टिट्यूशन क्या है, इसमें हम कैरियर क्या बना सकते हैं और क्या राइट्स हमको और आपको कॉन्स्टिट्यूशन देता है, और हम अपने राइट्स को हासिल करने के लिए लीगल वे में जो कोशिश करें और हर एक को जो इंसाफ मिले, जस्टिस मिले, हर एक को इक्वल अपॉर्चुनिटी मिले, डिस्क्रिमिनेशन किसी भी समाज के तबके के साथ, चाहे वो किस कोई भी जो है वल्नरेबल तबका हो समाज का, उसके साथ डिस्क्रिमिनेशन नहीं होना चाहिए। खिलवत सद्भावना फोरम इसलिए कायम किया गया है, मैं एक मिनट दो मिनट एक आध मिनट में अपनी बात को कहते हुए ख़त्म करता हूँ अपनी बात को, ताकि समाज के अंदर पीस और हारमोनी प्रवेल कर सके, मुख्त डिफरेंट फेथ के लोग आपस में जुड़े और मिलजुल कर सोसाइटी के कंस्ट्रक्शन का काम करें, डिस्ट्रक्शन के जो लोग हैं सोसाइटी के अंदर उनको समझाएं और कंस्ट्रक्टिव काम में लगाएं और मिलजुल कर पीस और हारमोनी को और डेवलपमेंट को आगे बढ़ाने की कोशिश करें। इसी के लिए सिर्फ खिलवत सद्भावना फोरम कायम किया गया है और आपके इस इलाके के अंदर खिलवत सद्भावना फोरम डिफरेंट ओकेजन्स पे डिफरेंट एक्टिविटीज़ कर रहा है, ताकि सोसाइटी के अंदर पीस और हारमोनी जो है प्रवेल चल सके और समाज के अंदर लोग मिलजुल कर अच्छे एक दूसरे के साथ प्रेम के साथ मोहब्बत के साथ आदर के साथ में जिंदगी गुजार सके, इसके लिए खिलवत सद्भावना फोरम कायम किया गया है। मैं तमाम बड़े लोगों से गुजारिश करूंगा कि वो इस फोरम से अटैच हो और मिलजुल कर कंस्ट्रक्शन ऑफ सोसाइटी के लिए हम सब जो है काम करें। इसी के साथ अपनी बात को मैं खत्म करता हूँ। शुक्रिया, जजाक अल्लाह। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह। How are you all? Fine. Nice. Nice meeting you all. And thank you so much. Before anything else, I'd like to thank you people that you people gave me opportunity. So kids, you people knows much, much more about constitution than normal people who will be knowing about. You people remember constitutional preamble of the Indian constitution, which is very good and heartwarming. So, without wasting any time, I would like to ask you all a question that you might as well thinking of. We are having constitution. We are having fundamental rights. We are having longest written constitution in the world. Right? DPSP, which means Directive Principles of State Policy, which are the guidelines for state that you should not do this, you can do that, so on and so forth like that. Still, there is a question. In this independent India, are we free? Yes. Yes. Are we free? Yes. In every matter? No. Why is it like this? Does this question strike out your mind? Yes. My young minds. See, those who are here, mashallah, they are advocates. They are the ones who are having complete knowledge of constitution. But you, my dear kids, you are the people who are the next generation who is going to represent India in future, inshallah. You people are the one who are having extreme knowledge. Why am I saying like this? Because from 8th standard, you are having Constitution of India, in which you are knowing much, much more about preamble of Indian Constitution, freedom struggle, how Constitution of India was prepared, what had happened, internal disturbances, emergency, external wars, world wars. So just think about it. You are none other than scholars. Am I right? Yes. So this is my question. Then why is it like this? If we are free in India, we have celebrated 75th year of independence, Azadi ka Amrit Mahotsav. It's a constitution on which we are believing. The reason behind this is we are lacking behind. We are lacking behind. Why? The very first thing, after then, what do we need to do? Everybody thinks, I want to become a doctor, I want to become an engineer. Am I right? CEC means, oh. So I'd like to tell you all, my dear kids, that please do focus on these words which are being said by the scholars here. And whatever you are becoming, that is secondary.
but become a good citizen of this country. If you are aware, if we are aware of our rights and responsibilities, nobody can discriminate us. Am I right? Yes. Thank you so much. Thanks a lot. Thank you.